बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास टेन, नाउ वी आर गोइंग टू स्टडी केमिस्ट्री। चैप्टर नंबर टेन, द नेम ऑफ दिस चैप्टर इज एसिड, बेसिस एंड साल्ट। टुडे वी विल लर्न यूजेस ऑफ साल्ट, देन मूव ऑन टू डिस्कस न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, एंड देन वी विल डिस्कस टेस्ट योरसेल्फ नंबर 10.5, एंड देन मूव ऑन टू डिस्कस प्रिजर्वेटिव्स इन फूड and interesting information of your book. Clear? Then we will move to discuss exercise MCQs. Students, now we are going to start our today's lecture by discussing the uses of salt. Salts have very vast application in industries in our daily life. Let's have discussed some salts over here with their uses and their applications in our daily life as well as in industries. Number one salt is sodium chloride. You know that this is a common salt used in household for cooking purposes, and it is also used for de-icing of road in winter. In hilly areas, आपको अच्छे से पता है कि बहुत सारी स्नो फॉलिंग होती है, वहां पे आपके रोड ब्लॉक हो जाते हैं ड्यू टू स्नो, तो वहां पे इस सॉल्ट को यूज किया जाता है. तो उससे क्या होता है कि डी-आइसिंग हो जाती है और आपको ट्रांसपोर्ट में फैसिलिटेशन हो जाती है, क्योंकि जब आइस रोड पे आइसिंग हुई होती है तो वहां पर ट्रांसपोर्ट ब्लॉक हो जाती है. बिल्कुल, तो इस सॉल्ट को यूज किया जाता है for facilitate the person, for facilitate the transport over there. Another use of this salt is its use for the manufacturing of sodium metal, caustic soda, washing soda. ठीक है, इन सब की manufacturing में इस salt के component अहम role अदा करते हैं. Clear? Another salt is sodium carbonate, और इसका common name बेटा soda ash. It is used in manufacturing glass, detergents, pulp, paper and other chemicals. Another salt over here is sodium carbonate. It is also known as washing soda. तो आपने इनके common name भी याद करने हैं as well as इनके formulas भी याद करने हैं for the sake of attempt MCQs. Clear? The use of sodium carbonate is in cleaning agent for domestic and commercial purposes. इसका बेटा name से पता लग रहा है, common name से, कि washing soda. So domestic और commercial दोनों तरह से इसको use किया जाता है for cleaning agent. Now it is used in softening of water. जो water बेटा hard हो जाता है, जिसमें ions मिल जाते हैं, magnesium ion और calcium ion, वो आपका hard water होता है, उसकी softening के लिए, because hard water without treatment आपके लिए useful नहीं होता. So इसको soft किया जाता है with a treatment, और इसके लिए आप different chemicals use करते हैं. So it is used for softening of water. Sodium carbonate is a part of that process. Now another use, it is used in manufacturing of chemical like caustic soda, borax, glass, soap, paper. In sab ki manufacturing mein aham role play karta hai sodium carbonate. Clear? The next salt is sodium sulfate. Sodium sulfate beta ye kahan pe use hota hai? Ye use hota hai in manufacturing of glass, paper and detergents. Theek hai? Another salt over here is sodium silicate, that is used for the manufacture of detergents, cleaning agents and adhesives. Detergent और cleaning agents का तो आपको ये बेटा पता लग गया. Adhesives वो चीजें होती हैं जो चिपक जाती हैं, ठीक है, surface level पे attraction रखती हैं, तो उसको adhesives कहते हैं. उसके अंदर भी sodium silicate के components होते हैं. Another salt over here is sodium chlorate. Sodium chlorate का बेटा use क्या है? It is used in manufacturing of explosive. Explosive मतलब बेटा ये जो आपके पास आपके जो ऐसे यूज होते हैं चीजें जो आपके पटाखा वगैरह में, फायरवर्क्स में होते हैं, इन सब के अंदर आपके पास सोडियम क्लोरेट का सॉल्ट मौजूद होता है. इसके अलावा सोडियम क्लोरेट आल्सो टेक पार्ट इन फॉर्मेशन ऑफ प्लास्टिक एंड अदर केमिकल्स. क्लियर? द नेक्स्ट सॉल्ट ओवर हेयर इज सोडियम टेट्रा बोरेट, दैट इज यूज्ड इन मैन्युफैक्चरिंग ऑफ हीट रेजिस्टेंट ग्लास पायरेक्स. बेटा ये जो आपके पास लैब में ग्लास होते हैं, जिस बीकर वगैरह बने होते हैं, जिसकी रेजिस्टिविटी होती है हीट के साथ, मतलब आप उसको डायरेक्टली अगर फायर के साथ भी अटैच करवा दे तो ये टूटता नहीं, बिकॉज दीज आर रेजिस्टेंट ग्लास टू हीट. ठीक है, इसके अलावा घरों में अगर आप देखना चाहें तो आपके पास जो केटल वगैरह होते हैं, जिसको आप डायरेक्टली जो है ना फायर के ऊपर रख देते हैं, उसको भी कुछ नहीं होता, बिकॉज दे आर हीट रेजिस्टेंट ग्लास, हीट को रेजिस्ट करते हैं, उनकी कैपेसिटी होती है कि वो बियर करें हीट को. इसके अलावा बेटा ग्लेजर और इनेमल वगैरह ये भी एक आपके पास आ जाते हैं. ग्लेजर ये जो मैन्युफैक्चरिंग ऑफ विंडोज वगैरह में यूज होते हैं, मिरर वगैरह, इन सब चीजों के अंदर आपके पास सोडियम टेट्राबोरेट के कंपोनेंट प्रेजेंट होते हैं.
इसका एक और यूज है बेटा, इट इज यूज इन लेदर इंडस्ट्री फॉर सोकिंग एंड क्लीनिंग हार्ड। अनदर फॉल्ट ओवर हेयर इज कैल्शियम क्लोराइड। कैल्शियम क्लोराइड इज यूज फॉर डी आइसिंग इन विंटर। ये भी बेटा डी आइसिंग के लिए यूज होता है विंटर्स में, और ऐसा ड्राइंग एजेंट भी यूज होता है, और ऐसा ड्राइंग एजेंट और फ्रीजिंग एजेंट भी यूज होता है आपके केमिकल रिएक्शन में। क्लियर। अनदर फॉल्ट ओवर हेयर इज कैल्शियम ऑक्साइड और क्विक लाइम। दिस सॉल्ट इज यूज एज अ ड्राइंग एजेंट फॉर गैसेस एंड अल्कोहल। इट इज ऑल्सो यूज इन स्टील मेकिंग। स्टील मेकिंग इंडस्ट्रीज में बेटा ये सॉल्ट बहुत इंपॉर्टेंट रोल रखता है। इसके अलावा इट इज यूज इन वाटर ट्रीटमेंट। ये जो आपके वाटर जिसके अंदर डिफरेंट केमिकल्स मिल जाते हैं उसके ट्रीटमेंट के लिए दिस सॉल्ट को यूज किया जाता है। अदर केमिकल्स लाइक क्लैक लाइम, ब्लीचिंग पाउडर, कैल्शियम कार्बाइड, इन सब के साथ का यूज है। देन एक अहम प्रोसेस यहाँ पे आ जाता है फॉर द प्योरिफिकेशन ऑफ शुगर। आपके पास यहाँ पे आ जाता है मिक्सचर CaO एंड NaOH, जिसको सोडा लाइम कहते हैं। ये यूज किया जाता है टू रिमूवल ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एंड वाटर वेपर्स फ्रॉम एयर। आपकी एयर के अंदर आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर्स दोनों होते हैं, उसके रिमूवल के लिए ये सोल्यूशन यूज किया जाता है, जिसके अंदर आपके पास कैल्शियम ऑक्साइड के कंपोनेंट मौजूद होते हैं, और द नेम ऑफ दैट इज सोडा लाइम। क्लियर। अनदर सॉल्ट ओवर हेयर इज कैल्शियम सल्फेट, विच इज यूज इन फर्टिलाइजर। ये एज अ फर्टिलाइजर यूज होता है, इसको जिप्सम भी कहते हैं। इसके अंदर ये होता है एज अ फर्टिलाइजर यूज होता है। फर्टिलाइजर जो खेतों वगैरह में बेटा आप लोग डालते हैं एज अ मेडिसिन कह लें, एज अ फर्टिलाइजर मतलब जो फर्टिलिटी को इंक्रीज करवा देते हैं, ठीक है। उसके अलावा हार्मफुल एस्पेक्ट्स को कम से कम करवा दिए जाते हैं, और आपके ग्रोथिंग फैक्टर्स को बढ़ा देते हैं, उसको फर्टिलाइजर कहते हैं, ठीक है। इसके अलावा प्लास्टर ऑफ पेरिस में ही होता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस कहाँ यूज किया जाता है बेटा? स्टैचू और कैसल वगैरह बनाने में। स्टैचू ये बुत वगैरह, कैसल ये जो आपके किले वगैरह होते हैं, इन सब में। बिकॉज प्लास्टर ऑफ पेरिस आपके पास ऐसा मटेरियल है जिसको आप जब लिक्विड फॉर्म में लाते हैं तो ये किसी भी फॉर्म में आप उसको जो है ना मोल्ड कर सकते हैं, बट जैसे ही वो हार्ड हो जाता है तो वो अपने सॉलिड और हार्ड स्ट्रक्चर को एक्वायर कर लेता है। अनदर सॉल्ट ओवर हेयर इज पोटेशियम नाइट्रेट, विच इज यूज एज फर्टिलाइजर। पोटेशियम नाइट्रेट ऑल्सो टेक पार्ट एज अ फर्टिलाइजर। एंड इसके अलावा ये फ्लिंट ग्लास, जो क्लीन चमकदार ग्लास होते हैं, उसमें भी उसकी मैन्युफैक्चरिंग में भी यूज होता है। क्लियर। नाउ न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। आपके पास न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन क्या है? इस चैप्टर के स्टार्ट से बेटा हम इस चीज के साथ कॉप अप करते आ रहे हैं। व्हाट इज न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन? अ रिएक्शन बिटवीन एसिड एंड बेस इज कॉल्ड न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ये आपको अच्छे से पता है, ठीक है। इट इज प्रोड्यूस सॉल्ट एंड वाटर। जब आपका एसिड और बेस रिएक्ट करते हैं तो वो एक सॉल्ट और एक वाटर का कंपाउंड बना देते हैं या मॉलिक्यूल बना देते हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन इक्वेशन। ये आपके पास जनरल इक्वेशन है इन विच वी आर लुकिंग दैट एन एसिड रिएक्ट विद बेस एंड फॉर्म सॉल्ट एंड वाटर। अगर इसकी स्पेसिफिक एग्जाम्पल देखें, व्हेन HCl रिएक्ट विद NaOH इट फॉर्म NaCl एंड वाटर। अनदर एग्जाम्पल ओवर हेयर इज व्हेन सल्फ्यूरिक एसिड रिएक्ट विद सोडियम हाइड्रोक्साइड इट इज फॉर्म Na2SO4 एंड वाटर मॉलिक्यूल। क्लियर। अनदर एग्जाम्पल ओवर हेयर इज व्हेन एसिटिक एसिड रिएक्ट विद NaOH इज फॉर्म सॉल्ट प्लस वाटर। क्लियर। ये आपके सारे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हैं जिसमें एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करके क्या बना देते हैं? सॉल्ट एंड वाटर। क्लियर। ये आपके पास बेटा आपकी टेस्ट योर सेल्फ आ गया। टेस्ट योर सेल्फ में आपके पास ये क्वेश्चन है, आपने इन सबको अच्छे तरीके से मेमोराइज करना है। लेट्स हैव डिस्कस सम ओवर हियर। आपको अच्छे से पता है टाइप्स ऑफ सॉल्ट, उनमें से आपने किसी के थ्री के नेम लिख देने हैं। फिर आपके पास सेकेंड क्वेश्चन है कि H3PO4 वीक एसिड क्यों है बट इज अ सॉल्ट, Na3PO4 विद स्ट्रॉन्ग बेस NaOH इज न्यूट्रल, एक्सप्लेन इट। बेटा इसके आयनाइजेशन के जो आपके पास आयन है उसके बेसिस पे इसका सारा आंसर बनता है। अमेंड करके आप इसका आंसर देंगे। हाउ डज द बेस सॉल्ट टर्न इनटू नॉर्मल सॉल्ट? आपको अच्छे से पता है बेसिक सॉल्ट कब नॉर्मल सॉल्ट में रिएक्ट करता है। पीछे से जाके इस पूरा कॉन्सेप्ट लें और इस आंसर को अमेंड करके दें। कॉम्प्लेक्स सॉल्ट को आप डिफाइन करेंगे, ठीक है। इस तरह आप इन सब क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें और अच्छे तरीके से मेमोराइज करें। Now students, we have an interesting information from our book that your tears, perspiration and blood taste salty, not because of you eat common salt every day. ये बेटा इस चीज को आप अंडरस्टैंड करना है कि इसका मतलब ये नहीं है कि आप रोज कॉमन सॉल्ट को कंज्यूम करते हैं इसकी वजह से आपके बॉडी के perspiration और tears और blood जो है वो salty taste करते हैं। इसका मतलब ये है कि आपकी बॉडी के अंदर न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बन रहे होते हैं, सॉल्ट प्रोड्यूस हो रहे होते हैं और आपके ब्लड के साथ उसका मिक्सअप हो रहा होता है। दैट्स व्हाई दीज थिंग्स कैरी द टेस्ट सॉल्टी।
ठीक है, एक और इंफॉर्मेशन है आपके पास आपके बुक में अबाउट प्रिजर्वेशन ऑफ फूड, दैट इज प्रिजर्वेटिव इन फूड, केमिकल यूज टू प्रिवेंट फूड और स्पॉइलेज. ठीक है, ऐसे केमिकल जो फूड को प्रिवेंट करें स्पॉइलेज से, खराबी से, उसको प्रिजर्वेटिव कहते हैं. ये एक्टिविटी को जो है ना वो स्टॉप कर देते हैं किसके, माइक्रोबियल एक्शन के. जाहिर बात है फूड के जो है रन होने में, खराब होने में माइक्रोब्स और छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिज्म का ही सारा रोल होता है. तो ये क्या करते हैं, ये एंटी माइक्रोबियल एजेंट के तौर पर काम करते हैं और उनकी एक्टिविटीज को स्टॉप कर देते हैं. इसी की वजह से ट्रांसपोर्ट के लिए आप फूड को प्रिजर्व कर लेते हैं और फूड का लाइफ टाइम इंक्रीज हो जाता है. क्लियर? आपके पास जो नेचुरल फूड प्रिजर्वेटिव आ जाते हैं वो कौन कौन से हैं? वो आपके पास बेटा सॉल्ट है, अल्कोहल है, विनेगर है, शुगर है, ये सब नेचुरल प्रिजर्वेटिव हैं. इसके अलावा ये क्या करते हैं, ये बैक्टीरिया की ग्रोथ को क्या करते हैं, कंट्रोल कर लेते हैं और एफिशिएंसी बढ़ा देते हैं आपकी फूड की स्टोरेज की. दे आर यूज टू प्रिजर्व मीट एंड फिशेज. पुराने जमाने में बेटा सॉल्ट को बहुत ही एफिशियंटली यूज किया जाता था टू प्रिजर्व मीट और फिश. क्लियर? अनदर इंफॉर्मेशन फ्रॉम योर बुक इज एसिड रेन. बेटा एक नॉर्मल रेन जब होती है तो जब आपके एयर में प्लूटन पार्टिकल्स उसके साथ मीटअप हो जाते हैं, जैसे ऑक्साइड ऑफ सल्फर और नाइट्रोजन, तो वो रेन को क्या कर देते हैं, वो रेन को एसिडिक रेन कर देते हैं, पीएच को डिस्टर्ब कर देते हैं. तो ये रेन जब आपकी बिल्डिंग्स और एनिमल के साथ जाके जो है वो टच करती है या उनके ऊपर फॉल डाउन करती है, तो इसका काफी इफेक्ट ड्रास्टिक चेंज आता है. फर्दर चैप्टर में हम इसकी पूरी डिटेल पढ़ेंगे. क्लियर स्टूडेंट्स, वी आर गोइंग टू डिस्कस एक्सरसाइज एमसीक्यूज. द फर्स्ट एमसीक्यूज फ्रॉम द एक्सरसाइज इज अ बेस इज अ सब्सटेंस विच न्यूट्रलाइज एन एसिड, विच ऑफ दीज सब्सटेंस इज नॉट अ बेस. हियर आर द फोर ऑप्शंस. अब यहाँ पे आपने बताना है कि इसमें से कौन सा ऐसा सब्सटेंस है जो कि बेस नहीं है. एक्वस अमोनिया बेस है, सोडियम क्लोराइड आपको अच्छे से पता है ये सॉल्ट है, ये बेस नहीं है. तो यहाँ पे आपके पास करेक्ट ऑप्शन क्या है, सोडियम क्लोराइड. क्लियर? Used from the exercise is Lewis acid and base concept has the following characteristics except. आपने वो characteristics बताना है जो Lewis acid base concept को follow up नहीं करता. Number A, formation of an adduct, ये उसकी characteristics है. Number B, formation of a coordinate bond, ये भी उसकी characteristics है. Donation and acceptance of electron pair, ये भी characteristics Lewis acid और base concept की है. Then the last one is donation and acceptance of proton. ये according to Lewis correct option नहीं है. तो यहाँ पे आपने वही option को select करना है जो according to Lewis correct नहीं है. So D is the right answer for this MCQ. Clear? Another MCQ from the exercise is acidic acid is used for. आपके पास ये options हैं flavoring, food making, explosive. Etching, design और cleaning matters. आपको अच्छे से पता है acidic acid is used in flavoring of food. So the A option is the correct option. The next MCQ is a salt is not composed of a metal cation, non-metal anion, an anion of a base, and anion of an acid. C is the right answer over here. Clear? Fifth MCQ: If a liquid has a pH of 7, then it must be colorless and odorless liquid, freeze at 0 degree centigrade and boil at 100 degree centigrade, be neutral, be a solution containing water. आपको अच्छे से पता है pH 7 means be neutral. Clear? So C option is the right option over here. The next MCQ is a salt always contain ion, contain water of crystallization, dissolve in water, form crystal which conduct electricity, contain ion. ठीक है? ये ए ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन ओवर हियर. यूज फ्रॉम द एक्सरसाइज इज दैट डाइल्यूट एसिड रिएक्ट विद कार्बोनेट टू प्रोड्यूस द गिवन प्रोडक्ट एक्सेप्ट. आपके पास ये चार ऑप्शन है, इसमें से आपने वो ऑप्शन सेलेक्ट करनी है जो कि इस रिएक्शन से नहीं बनती. आपको अच्छे से पता है इस रिएक्शन में सॉल्ट बनेगा, वाटर बनेगा, एवोल्यूशन होगी कार्बन डाइऑक्साइड गैस की. सो हाइड्रोजन यहाँ पे नहीं फॉर्म होती. सो डी ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन फॉर एमसीक्यू नंबर 7. Eighth MCQs is in preparation of insoluble salt. Which one of the fact is incorrect? Following four में से आपने incorrect option को select करना है. A option, two soluble salt are mixed, which is correct one. B option, ions of salt are exchanged, correct one. C
सी ऑप्शन वन ऑफ दिस सॉल्ट प्रोड्यूस इज इनसॉल्युबल करेक्ट. सो द डी ऑप्शन बोथ ऑफ दिस सॉल्ट प्रोड्यूस आर इनसॉल्युबल दिस इज द रॉन्ग ऑप्शन बिकॉज वन सॉल्ट इज सॉल्युबल एंड अदर सॉल्ट इज इनसॉल्युबल. सो अकॉर्डिंग टू आवर स्टेटमेंट वी हैव टू सिलेक्ट रॉन्ग स्टेटमेंट. सो द डी ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन फॉर एट एमसीक्यूज. क्लियर. एमसीक्यू नंबर 9. अ रिएक्शन बिटवीन एन एसिड एंड अ बेस प्रोड्यूस सॉल्ट एंड वाटर. ए ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन ओवर हियर. एमसीक्यू नंबर 10. द कॉन्जुगेट एसिड ऑफ HPO4 टू नेगेटिव इज. आपको अच्छे से पता है इसकी कॉन्जुगेट एसिड कौन सी होगी. ऑप्शन नंबर सी H2PO4 नेगेटिव. क्लियर. क्वेश्चन नंबर 11. वट इज POH ऑफ 0.02 मोल CaOH चॉइस. बेटा इसमें आपने pH की सारी फॉर्मुलेशन को अप्लाई करना है जो कि हमने प्रीवियस कॉन्सेप्ट में सारी देखी थी और एट द एंड आपके पास आंसर आएगा 1.397 विच इज द बी ऑप्शन ओवर हियर. पूरी फॉर्मुलेशन आप उस लेक्चर से समझें सीखें और फिर अप्लाई करके प्रैक्टिस करके इसका आंसर खुद निकालें. क्लियर. एमसीक्यू नंबर 12. विच वन ऑफ द फॉलोइंग स्पीशीज इज नॉट एन एम्फोटेरिक. वॉटर, अमोनिया, HCO3 नेगेटिव, SO42 नेगेटिव. आपको अच्छे से पता है रिमेनिंग थ्री वॉटर, अमोनिया और कार्बोनेट आयन ये आपके पास क्या है. ये आपके पास एम्फोटेरिक स्पीशीज है. सो SO42 नेगेटिव ये एम्फोटेरिक स्पीशीज नहीं है. सो डी ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन. The product of Lewis acid base reaction is called adduct. The bond between the adduct species is coordinate covalent bond. D option is the correct option over here. 14 MCQs is the water of crystallization is responsible for. ये बहुत ही clear and cut point है. C option. Shape of crystals. ये shape of crystal को maintain करने में help करता है. 15th. You want to dry a gas. Which one of the following salt you will use? अभी हम यूजेस ऑफ सॉल्ट डिस्कस करके आए हैं. CaO इज यूज एज अ ड्राइंग फॉर अ गैस एजेंट. क्लियर. अनदर एमसीक्यू इज फेरिक हाइड्रोक्साइड इज प्रेसिपिटेट आउट ऑफ अ सॉल्यूशन व्हेन एक्वस सोडियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन इज एडेड टू फेरिक क्लोराइड. दिस इज द इक्वेशन. सो कलर ऑफ प्रेसिपिटेशन इज आपने फॉलोइंग ऑप्शन में से इसके प्रेसिपिटेशन के कलर बताने हैं. सो The precipitation color for ferrous hydroxide is brown. ये आपके पास बेस की प्रेसिपिटेशन के लॉन्ग क्वेश्चन में से एमसीक्यूज बनाए गए. वहां से जाके आप इसको क्लैरिफाई भी कर सकते हैं. एमसीक्यू नंबर 17. विच आयन इज द कॉन्जुगेट बेस ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड. HSO4 नेगेटिव इज अ कॉन्जुगेट बेस ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड. डी ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन और हेयर. एमसीक्यू नंबर 18 इज विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज अ लिविस बेस. आपको अच्छे से पता है अमोनिया इज अ लिविस बेस. तो ए ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन ओवर हियर. 19. अकॉर्डिंग टू लिविस कॉन्सेप्ट एसिड इज अ सब्सटेंस विच कैन एक्सेप्ट अ पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. डी ऑप्शन इज अ करेक्ट ऑप्शन फॉर एमसीक्यू नंबर 9. द लास्ट एमसीक्यू इज Given KW, H positive or OH negative ion is equal to 1.0, 10 raised to power minus 14 at 20 degrees Celsius. What is the concentration of hydrogen ion in pure water at 25 degrees Celsius? ये हमने total solution किया था अपने previous lecture में. वहां से जाके आप इसके concept को grab करें. So we know that A option is the correct option for this MCQ. Clear?